प्रिय दर्शकों, आज अपने मैं इस वीडियो में खांसी के बारे में चर्चा करने जा रहा हूं। आज इस वीडियो में मैं किसी सामान्य खांसी के बारे में चर्चा करने नहीं जा रहा हूं, बल्कि मैं गर्भवती महिलाओं में होने वाले खांसी के बारे में चर्चा करने जा रहा हूं। वैसे तो खांसी आने के बहुत से कारण होते हैं, जैसे किसी व्यक्ति को यदि टीबी हो गई, निमोनिया हो गया, whooping कफ हो गया, ब्रोंकाइटिस हो गई, इओसिनोफिलिया हो गया, दमा हो गया, तो भी उस व्यक्ति को खांसी आती ही आती है। लेकिन इसके अलावा यदि आप देखेंगे तो गर्भवती महिलाओं में खांसी आने के कारण कुछ अलग ही होते हैं। वैसे तो खांसी आने का महिलाओं में मुख्य कारण जो होता है वह होता है गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स। दूसरा जो मुख्य कारण होता है एस्ट्रोजन नाम के हार्मोन्स का बढ़ जाना। तीसरा जो कारण होता है ब्रोंकाइटिस, और कुछ केस में दमा या एलर्जी के कारण गर्भवती महिलाओं को खांसी हुआ करती है। खांसी अपने आप में कोई बीमारी नहीं होती है, बल्कि खांसी शरीर द्वारा फेफड़े को साफ करने की एक प्रक्रिया होती है। जब भी कोई फॉरेन पार्टिकल या अनावश्यक चीज आपके फेफड़े में इकट्ठा हो जाता है तो शरीर उस फेफड़े को साफ करने के लिए एक तरीका को अपनाती है, जिसको हम खांसी कहते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान होने वाले खांसी को ठीक करने के लिए होम्योपैथ में बहुत ही अच्छी दवाएं हैं। अब मैं आपको उन दवाओं के बारे में एक एक करके बताने जा रहा हूं, जिसको आप ध्यान से सुने तथा उसका लाभ उठाएं। सबसे जो अच्छी दवा प्रेगनेंसी में खांसी के लिए है, उसको हम कहते हैं काली ब्रोम। यदि किसी महिला को क्रूपी स्पैज्मोटिक कफ हो और वो कफ रात को बढ़ जाता हो और इस लेवल का हो कि ये डर बन जाए कि कहीं मिसकैरेज तक न हो जाए, तो ऐसे महिलाओं में सबसे पहले काली ब्रोम नामक दवा का प्रयोग करना चाहिए। इस दवा की 30 पोटेंसी को लेकर के 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर और 2 बूंद शाम को लेना चाहिए। इस दवा को कम से कम 1 सप्ताह तक लें। यदि इस दवा को 1 सप्ताह तक लेते हैं तो ये जो क्रूपी स्पैज्मोटिक कफ होता है वो ठीक हो जाएगा और मिसकैरेज होने के चांसेस बहुत ही कम हो जाएगा। वैसे महिलाओं में ये देखा गया है कि ये जो भी खांसी होती है पहले 3 माह में ही होती है। यदि महिला के गले में खुजली हो, सीने में खुजली हो और थ्रोट पिट में भी इरिटेशन होता हो तथा जैसे ही वो सोने जाती हो और उसे खांसी आना शुरू हो जाता हो, तो ऐसे महिलाओं को चाहिए कि वह कोनियम 30 नाम की दवा लेकर के 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर और 2 बूंद शाम को ले। यदि ये खांसी सूखी हो, लगातार आती हो और इस तरह की आती हो कि खांसते खांसते पेशाब हो जाता हो, लेकिन ठंडा पानी पीने पर यदि उस महिला को आराम मिल जाता है, तो ऐसे महिला को चाहिए कि वह कास्टिकम 30 नाम की दवा लेकर के 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर और 2 बूंद शाम को ले। लेकिन यदि उसे खांसते समय पेशाब हो जाता है, लेकिन यदि उसे खाने पीने में नमक, तीता, मसाला और चटपटे चीज ठीक लगते हो, तो ऐसे महिलाओं को कास्टिकम की जगह पे नेट्रमूर नाम की दवा देनी चाहिए। इस दवा में भी 30 पोटेंसी का प्रयोग करना चाहिए। यदि ये दोनों चीजें न हो, लेकिन खांसी बहुत ही जटिल हो और बार बार खांसी आती हो, खांसते खांसते ओकाई हो जाती हो और ठंडा पानी पीने पर आराम मिलता हो, तो ऐसे महिलाओं को चाहिए कि वह क्यूप्रम में 30 नाम की दवा ले और उनका भी प्रयोग अन्य दवाओं की तरह ही करें। यहाँ ये बताते चलें कि कोनियम नाम की जो दवा है उसको यदि आप ध्यान से देखेंगे
तो गले में इरिटेशन तो होता ही होता है, लेकिन जब वो हंसती है या बात करती है, ऐसे वक्त में उसकी खांसी बढ़ जाती है और लेटने पे उसकी खांसी बढ़ जाती है। यदि किसी कारण से कोनियम यदि दवा काम नहीं करती है, तो ऐसे महिलाओं को चाहिए कि कोनियम के स्थान पे पाइबर्नम 30 नाम की दवा लें, जिसे 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर और 2 बूंद शाम को लें। इन दवाओं का प्रयोग कम से कम 1 सप्ताह तक करना चाहिए। यदि इन दवाओं का प्रयोग आप ठीक ठाक से करते हैं, तो ये मेरा चैलेंज है कि इन्हीं दवाओं से प्रेगनेंसी में होने वाली खांसी ठीक हो जाएगी। हमने ये देखा है, काफ़ी महिलाएं इस तरह की आती हैं कि इस तरह की खांसी एलोपैथ दवाओं से जल्दी ठीक नहीं होती है, जबकि होम्योपैथ दवाओं से ये बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है। प्रिय दर्शकों, यदि आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।